बिल्ली रास्ता काट दे तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, हमारे धर्म में बड़ी पुरानी मान्यता है बिल्ली के रास्ता काट जाने की। कई लोग इसे अपशकुन मानते हैं तो कई लोग इसे अंधविश्वास मान के आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन इसके पीछे का एक तार्किक कारण भी है। कई बार बिल्ली हो या कोई भी जानवर हो, जब वो अपने शिकार का पीछा कर रहा होता है और शिकार उसके हाथ नहीं लगता है तो वो तुरंत उसी रास्ते पर वापस लौट कर आता है। ऐसे में रोड क्रॉस करते समय कई बार आपकी गाड़ी उस पशु से टकरा सकती है और उस पशु की भी हानि हो सकती है और आप भी डिसबैलेंस होकर गिर सकते हैं। इस वजह से ये कॉन्सेप्ट आया है कि बिल्ली रास्ता काट जाए तो आपको थोड़ी देर वेट करके आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन आपके शहर में जब बिल्ली रास्ता काटती है तो कौन सा टोटका आप अपनाते हो, कमेंट करके जरूर बताइएगा। या फिर आप इस पे विश्वास ही नहीं करते हैं तो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। राधे राधे।